नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। भगवान से मनाते हैं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, कृष्णा रिंकी ब्लॉग में आज आप लोगों का फिर से स्वागत है। और सभी दोस्तों को हम लोगों की तरफ से वेरी गुड मॉर्निंग। और स्वीटी आप देख पा रहे हैं दोस्तों, 7 बज गया है और अभी तक नहीं उठी है, क्योंकि इसका तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो गया है। खांसी और सर्दी हो गया है बहुत ज़्यादा, और अभी इसको उठने नहीं दे रहे हैं। दवाई तो दे रहे हैं दोस्तों, लेकिन मान नहीं रहा है। इसका एकदम हालत खराब हो गया है। 2-4 दिन से स्कूल भी नहीं गई है। अभी ठीक लग रहा है एकदम। और बहुत जल्दी जल्दी इसको हो जा रहा है दोस्तों, सर्दी और खांसी। तो सर्दी, और रिंकी जी अभी बिछावन उठा रही है, और स्वीटी अभी सोया हुआ है, सोई हुई है अभी तक। और वहाँ तो दोस्तों काम चल रहा है, जहाँ पे सामान बनाते हैं वहाँ तो अभी काम स्टार्ट हो चुका है 5 बजे ही। तो चलिए दोस्तों, थोड़ा सा देखते हैं वहाँ क्या सामान बन रहा है। माँ लोग धूप में निकल चुकी हैं, आप देख सकते हैं। और टुक टुक फिर से अभी सो रहा है, क्योंकि थोड़ा सा जल्दी उठ गया था। तो ये अभी फिर से नींद में जा रहा है। नहीं बेटा, ठंडा लग रहा है क्या? और सोनू का भी तबीयत थोड़ा सा ठीक हो गया है, और आज से शायद ये स्कूल जाएगा। और पापा भी यहाँ पे दाल छान रहे हैं, आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, भट्ठी हम लोगों का कितना ताव देता है, तब दाल छनाता है। पंखा चलता है बगल में, और दाल अभी छान रहे हैं पापा। लगभग आधा 15-20 मिनट लगेगा दाल छानने में। और उसके बाद तब तक हम लोग लट्टू सान लेंगे। उसके बाद लट्टू बनेगा। और मोनू दूध लेकर के आ चुका है घर दोस्तों। ये दूध लाने अभी गया था। और तुलसी पत्ता भी लाया है अपना बहन के लिए। आप देख सकते हैं, इसका काढ़ा बनेगा। नीचे गिर रहा है बेटा, उठा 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 उठा, प्रणाम करो, उठा लो, प्रणाम करो। और तुलसी पत्ता का काढ़ा, गोलकी, और दालचीनी, लौंग, इलायची, अदरक और हल्दी, ये सब मिला करके अभी काढ़ा बनेगा। और स्वीटी को भी दे। तो दोस्तों, अभी हम जा रहे हैं घर में। हल्दी रोपे थे, आज से लगभग 6-7 महीना हो गया है दोस्तों। तो देखते हैं जाकर के, हल्दी बैठ गया है, पत्ता सब सूख गया है। तो चलिए आप लोगों को भी दिखाएंगे हम। और अभी हल्दी हमको कोड़ना है, लगभग 2 से 3 किलो अभी हल्दी कोड़ना है दोस्तों, कच्चा हल्दी। और घर का जो हल्दी होता है बहुत ही टेस्टी होता है दोस्तों। थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ता है। तो रखने के लिए कुछ ले लेते हैं, रखने के लिए इसी को ले लेते हैं। और चलिए दोस्तों, हमारे साथ बारी। और अभी जाकर के कोड़ना है हल्दी। अब तो दोस्तों, यहाँ पे देखिए हल्दी बहुत सारा है। और ये जो आप देख रहे हैं, ये हल्दी का ही पत्ता है। और ये पत्ता अभी सूख गया है बिल्कुल। और अब चलिए कोड़ना स्टार्ट करते हैं। बहुत सारा है, आप देख सकते हैं, बहुत सारा हल्दी है अभी। और अभी हम लोग हल्दी कोड़ेंगे। तो आप लोग भी देखिए दोस्तों, मेरे साथ में सोनू है, वीडियो भी बना रहा है। सोनू भी मिल करके कोड़ेगा, स्वीटी भी है साथ में, आप देख सकते हैं। हाय दोस्तों। और टुक टुक भी आया है, और वो टुक टुक को साइकिल में बैठा दिया है। ए, गिर जाएगा, उतारो उतारो उतारो। टुक टुक भी आ गया है साथ में हम लोगों का, मनु लेकर के। और अभी हम लोग हल्दी यहाँ पे कोड़ेंगे दोस्तों, देखते हैं। हाँ, अभी नीचे करो। तो देखते हैं दोस्तों, कोड़ करके यहाँ पर आइए दिखाते हैं। पहले ये हल्दी है, पर सेंट बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है दोस्तों। ऊपर से ही खुशबू आ रहा है। और देखिए दोस्तों, कैसे हल्दी निकला है, आप देख सकते हैं। और पूरे में अभी कोड़ने से तो बहुत सारा हल्दी निकलेगा। और ये घर का हल्दी है दोस्तों, एकदम देसी, देख सकते हैं, एकदम देसी हल्दी है दोस्तों। देख सकते हैं कैसे है।
इधर भी आप देख सकते हैं मट्टी इसमें लगा हुआ है। देखिए दोस्तों कितना अच्छा हल्दी है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह का हल्दी हम लोगों का घर में यूज होता है दोस्तों। इसको इसी को यूज करते हैं हम लोग। इसको पहले तोड़ेंगे, तोड़ने के बाद इसको सिझाना पड़ता है दोस्तों। सिझाने के बाद जब ये सीझ जाता है उसके बाद फिर इसको छोटा छोटा कर देते हैं, बीच में फाड़ देते हैं। बीच में फाड़ने के बाद इसको धूप में सुखा देते हैं। सुखाने के बाद इसको पीसते हैं दोस्तों और सब्जी में डाला जाता है। बहुत अच्छा इसका टेस्ट रहता है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। तब इसको यहाँ रखते हैं। तो दोस्तों रिंकी जी भी आ चुकी हैं हल्दी चुनने के लिए, और आप देख सकते हैं हल्दी फिर यहाँ से भी निकला है दोस्तों। देख सकते हैं आप कितना सुंदर है। ऐसे हल्दी होता है, और यहाँ से भी निकला है दोस्तों, आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। और घर का जो हल्दी होता है कलर भी अच्छा होता है और स्वादिष्ट भी होता है और पौष्टिक भी होता है। इसमें फ़ायदा भी है, खांसी में बहुत ज़्यादा मानता है दोस्तों। इसको दूध में डबका करके और कच्चा हल्दी पीने से खांसी में बहुत ज़बरदस्त काम करता है। चलो बंद। तो दोस्तों इतना हल्दी हम लोग फोड़ चुके हैं, आप देख सकते हैं। और हल्दी कितना अच्छा निकला है दोस्तों। इसको धो भी दिए हैं थोड़ा सा हम, और ये भी आप देख सकते हैं इतना हल्दी हम लोग कोड़ लिए हैं। लगभग मात्र 2 से 3 थर भी कोड़े हैं दोस्तों, और इतना हल्दी निकला है। सारा अगर कोड़ेंगे तो कम से कम 10 केजी हल्दी निकलेगा। तो अब इसको क्या करेंगे, अभी इसको पानी में डाल करके सिझा देंगे दोस्तों। तो दोस्तों पापा को छोड़ करके और हम अटिया से आ चुके हैं घर, और स्वीटी को बहुत ज़्यादा खांसी था जिसके कारण आज हम हल्दी जा करके कोड़ करके लाए दोस्तों। आप लोग तो देखे ही। और इसको अब क्या करेंगे, इतना हल्दी ले लिए हैं दोस्तों। थोड़ा सा हल्दी हम ले लिए हैं, कच्चा हल्दी होना चाहिए। तो कच्चा हल्दी तो मिलेगा नहीं जब तक घर में नहीं है, तब तक इतना सा ही हल्दी अगर किसी के घर में नहीं है तो कच्चा हल्दी कहाँ से मिलेगा। तो हम लोगों के घर में था दोस्तों, बारी में कोड़ करके लाए और कच्चा हल्दी इसमें डाले हैं। और इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें हम डाले हैं अदरक और दालचीनी, लौंग, इलायची, तुलसी का पत्ता, गोलकी और पिपेर, सारा चीज़ का इसमें डाल करके हम पानी में इसको भिगो के छोड़ दिए थे दोस्तों। पानी इसको हम नीचे गिरा दिए हैं। अब इसको डबकाएंगे इसको, और इसमें हल्दी को हम डाल देंगे। और हल्दी को डालने के बाद और इसमें पूरा इसको डबकाएंगे, और भी क्या डाल करके, दूध डाल करके और डबकाएंगे दोस्तों। और इसका काढ़ा बनाएंगे, और काढ़ा बनाने के बाद दोस्तों आप लोगों को दिखाते हैं कि इसका काढ़ा कितना काम करता है खांसी में। तो ब्लॉग के साथ आप लोग बने रहिए दोस्तों। दूध में हम उसको सारा चीज़ को डाल दिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और अभी ये जब डबकने लगेगा दोस्तों, ये अभी थोड़ा सा अभी हम अपने लिए बना रहे हैं। तो दोस्तों काढ़ा हम तैयार कर चुके हैं, आप देख सकते हैं। और थोड़ा सा तो ये तीखा लगता है पीने में, और जब कच्चा हल्दी डाल दिए हैं तो थोड़ा सा तो टेस्ट इसका बिल्कुल बदल जाता है हल्दी की तरह। लेकिन बहुत सॉलिड चीज़ है दोस्तों, आप इसको घर में यूज़ कर सकते हैं, और बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। और बच्चे लोगों को ज़रूर दें, तो इससे सर्दी खांसी और बहुत ज़्यादा ये अच्छा दवाई है दोस्तों। तो आशा है आज का वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल न भूलें दोस्तों। साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो कल फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।